बारिश के बाद फूलों का बहार तो आता है, लेकिन बेचारा 9 o'clock जो प्लांट्स रहता है ना, वो फूल आने में थोड़ा टाइम लग जाता है, क्योंकि जो भी फूल खिलता है वो गल जाता है बारिश में। तो जो बचा कुचा 9 o'clock फूल है वो मैं आज दिखा रही हूँ। हालांकि मेरे पास हर एक रंग का 9 o'clock है, लेकिन ये कुछ बचा कुचा बारिश के बाद जो फूल थे वो दिख रहा है, वो खिल रहा है, और वही खिला हुआ है और बागान को सुंदर बनाया हुआ है। बाकी रेन लिली तो खैर अपना सुंदरता प्रकट ही करते रहता है हमेशा। तो यही है मेरे 9 o'clock के तरह तरह के कलर्स।